बताइए सेठ जी। माफ करना, मैं गुस्से में इधर उधर निकल जाता हूँ। कौन है ये लोग? कहां से आते हैं ये? बेटे, ओ बेटा मौज कर। चूतिया बनाया तुमको। यार ये कितनी औसम है यार। राजा जी अपनी शक्तियों का पूरा इस्तेमाल कर रहे हो, लेकिन लौंडा यहाँ नहीं रुकता। अरे नू कह रही ऐसे ऐसे हो रही है। मैं तो डर गई। ले फिर आ गए। प्यारी समझ गई। कौन है ये? यही तो है मुस्कान का आशिक। आगे स्वाद। अरे नू कह रही ऐसे ऐसे हो रही है। मैं तो डर गई। रुको जरा, सबर करो। बोला धक्का बुक्की नहीं करने का, आराम से लेने का। हाँ मजा आया, और मैं ये जो मजा है हिंदुस्तान के हर व्यक्ति को देना चाहता हूँ।